जिंदगी में दो सबसे बड़ी गलतियां क्या है? पहला, परफेक्ट समय का इंतजार करना, और दूसरा, अपनी छोटी कोशिशों को नजरअंदाज करना। याद रखना, शुरुआत के लिए परफेक्ट दिन नहीं होता, आज ही वो दिन है। इंतजार मत करो कि सफलता शोर मचाएगी। तुम मेहनत इतनी खामोशी से करो कि शोर खुद बन जाए।